यूट्यूब फैमिली तक इसने जी मंगला डैम इस टाइम काफ़ी वाह चढ़ी रहा जी। तो को जी जरा डेरा सी उसरा कार सी ये डुबी गया जी। ये तो को मंगला डैम इस टाइम आई गया जी। उस बाद जी इन्होंने मंझां गई सन वो ना बाहर बनी दियाँ तो ये डेरा जरा डुबी इस टाइम तक इसने जी मंगला डैम नहीं अपडेट जी। मंगला डैम इस टाइम काफ़ी फुल एरिया जी। पानी हाउस तक इसने जी पानी आई रहा मजीद और पुरानी सतह पर पहुँची गया पानी। अच्छा जी आ कोठी है इतने लगी गया ताला बंदे रहने निका गेट खुलिया रहना। चलो ये से दसने जी डैम इसने अगे पिछे है तो कोई रास्ता जाना तो मंगला डैम वाह वाह आई रहा जी। उस बाद को मंगला डैम की अपडेट है कि पानी बहाव काफ़ी तेज़ है तो स्कूल मस्जिद डुबी गई पानी आबादी नहीं अगे और जा रहा इधर जी। मंगला डैम की अपडेट पानी इन्होंने घर को पहुँची है जी। पानी रफ्तार काफ़ी तेज़ बहाव तक ही सकते हो। मंगला डैम काफ़ी फुल है जी। है तो को अपनी पुरानी सतह पर पहुँचा है मंगला डैम इस टाइम से पानी जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करना कि सारे भैन भरा ठीक ठाक है। सो अल्लाह ताला इज़्ज़ो ईमान इस सोना मेज़बान गुलाम स्वाद सोनी हिदमत याद रहा जी। आज एक नवी वीडियो करनी जी नादरीन। इस टाइम मौजूदा जी ये जरा ग्राम है इसी आने जी पागल चक सारी कोई इंग्लैंड फैमिली नहीं यूट्यूब फैमिली उन्हें फरमाइश करती सी कि सारा जी ग्रां दसो मंगला डैम के अंदर आया या नहीं आया। इस टाइम मौजूदा जी पागल चक तक इसने जी मंगला डैम की रफ्तार मंगला डैम पानी काफ़ी तेज़ी ने बहाव तेज़ है। ये कोई था कब्रिस्तान है उस बाद कोई मस्जिद नहीं सी ये भी डूबी चुके हैं और ये आही सकने जी आज़ाद कश्मीर बहुत बड़ा समुद्र आही सकने हो। इधर तक सोता है मकान भी जरा डुबी गए कोठी कोई इस नाल भी कोई कंधा नाल पानी लगना तो अगर भी जिस हिसाब दसा कि बैकग्राउंड जी कोठी है इसने पीछे दसा क्या कोई सूरत हाल है। मंगला डैम नहीं अपडेट है कि पानी तेजी चढ़ी रहा काफ़ी तक इसने बारिशा कोई 2 दिन बाद तकरीबन अस हफ्ते बाद आया तो सोचा कि चलो अपने भैन भराएं दसी पगल चक इंशाल्लाह पगल चक भी दसने उस बाद मोहरा शनशाह जूसा इंशाल्लाह उस दसा। फस्ट ऑफ ऑल मारो जी कैमरा दसो जी वो बिल्कुल ग्रां को पानी पहुँची गया कोई कार सन डुबी चुके हैं इधर कब्रिस्तान भी डुबी चुके हैं जी और कुछ बाड़ियाँ रेड़ियाँ ये भी कंप्लीट होने लिया पानी वाह वाह चढ़ी रही है इस टाइम है तो को पानी सही लैन नजर आई रही सन पानी मजीद बादी नहीं और आई रहा। आई होप सही कि आज वीडियो काफ़ी खूबसूरत और पसंद कर सो तो इस टाइम मैं तो कोठी नाल ही पानी आना तो हूँ जुल्ले इंशाल्लाह अच्छा कि दसने ये पलजा की ग्रां नाल जरा गया मोड़ा शनशाह। तो वीडियो पसंद लाइक करना कमेंट करना चैनल में तो जरूर सब्सक्राइब कर सो साथ बेल आइकन बस ताकि सोगी नवी वीडियो लभनी रहे सारी सो वीडियो वाच करने हो जज़ाकल्लाह थैंक यू बहुत शुक्रिया जे चैनल में उन्होंने वेलकम करने जिन्हें चैनल सब्सक्राइब करते हैं थैंक यू भी चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो। तो हूँ जुल्ले इंशाल्लाह प्रोजेक्ट दसने तो असा अपना मोटरसाइकिल शहजादा तो मौसम इंतहाई खूबसूरत है ठंडा ठंडा वैदर है ठंडी ठंडी हवा चली रही है मीठी मीठी धूप है शाम ना वक्त चिड़ियाँ कहाँ वापस अपने घर जेडे तो अस आई गए डैम है पर जुल्ले जी है जी यूट्यूब फैमिली तक इसने जी मंगला डैम काफ़ी तेज़ी ना आई जी। इतना जी कबर सो डुबी गई जी ये तो को ये भी जना पानी है आई गया कोल इधर जना ये कबर डुबी गई वो जो कब्रिस्तान सी वो भी डुबी चुका है। जो बंदे इतने रहने उन्हें की पता है कि कब्रिस्तान है पगल चकना ये जरा अपना ये कोठी ने एरिए गेड़े पानी इधर आई गया तो कोई मजीद पानी इधर आ गया आबादी नहीं और आई रहा। मंगला डैम की अपडेट है कि पानी काफ़ी तेज़ी ना आई है काफ़ी स्पीड तेज़ है पानी सो चक करी सकने हो है तो कुछ छलाटे मारी रहा तो पानी चक करी सकने मजीद पानी आबादी नहीं और जा रहा। अल्लाह ताला इन्हें मफरत फरमान और अल्लाह ताला इन्हें की जन्नत फरदौस आला जगह मकाम अता फरमान। हूँ इंशा दसने जी मोहरा शनशाह इस तक सी ये तो इलाका जरा पानी भरन गया है देखो पानी मजीद आई रहा जी बादी नहीं और तरफ मंगला डैम की अपडेट है जी पानी तक किसने और शाम का टाइम है जी सूरज साई नजर आई रही है बूटे ने पिछे है देखो। अच्छा जी आ कोठी है इतने लगी गया ताला बंदे रहने निका गेट खुलिया रहना। चलो ये से दसने जी डैम इसने अगे पिछे है तो कोई रास्ता जाना तो मंगला डैम वाह वाह आई रहा जी। तो हूँ इसने बैकग्राउंड जुल्ले इंशा दसने जी है तो कुछ रुमानिया ने बूटे नींबू उस बाद इस कोठी के अंदर बेशुमार बूटे लगे कीमती बड़े तूताने अमरूद तो ये बूटा जरा अंजीर है तो को मंगला डैम इस टाइम नाल ही लगना तो है तो कुछ पानी आई गया इतना कोई दरबार भी है वो भी पानी अंदर आई गया है तो मंगला डैम इस टाइम छलाटे मरी रहा इधर जरा पानी आई रहा एक कोठी ने पीछे बैकग्राउंड है अपनी अपडेट तक इसने जी वाह वाह पानी आई रहा जी और है तो पानी छलाटे मरी रहा इस टाइम बाड़ियाँ फुल एरिया आबादी नहीं और तरफ जा रहा जी है तो मंगला डैम काफ़ी स्पीडा दूर दराज तक कि पानी नजर आई रहा सी मंगला डैम इस टाइम काफ़ी फुल एरिया है तो वो पार जरा मोहरा शनशाह पुराना रायपुर थनपाल ये सही इंशाल्लाह दसा तो मंगला डैम है तो को पानी मजीद आई रहा जी बादी नहीं और इस टाइम छलाटे मारी रहा। हाँ जी मैं यूट्यूब फैमिली तक इसने जी मंगला डैम इस टाइम काफ़ी वाह चढ़ी रहा जी। तो को जी जरा डेरा सी उसरा कार सी ये डुबी गया जी। ये तो को मंगला डैम इस टाइम आई गया जी। उस बाद इन्होंने मंझां गई सन
ਉਹ ना बाहर बनी दियाँ। तो ये डेरा जरा डुबी चुके जी तुम नज़र आई असी। तो जरा मैं रास्ता पाया सी वो जरा मच्छी नज़र ही अगर पीछे रार पा रहे हैं। इस टाइम मौजूद हाँ जी मोहरा शंशाह समलोठे रोड पर, और इधर भी पानी तक किसी ने ये आई गया वो पठाना घर तक पहुँच गया जी। उन्ना की भी खतरा है, वो भी कल परसों तक डुब गया सन। पानी इस टाइम काफ़ी तेज़ी नहीं रहा, बहाव काफ़ी तेज़ है पानी ना। तो शाम का वक्त है तो को मंगला डैम ये अगे आई गया। हाँ जी मैं यूट्यूब फैमिली तक इसने जी मंगला डैम की अपडेट पानी इन्होंने घर को पहुँची है जी। पानी रफ्तार काफ़ी तेज़ बहाव तक इसने मंगला डैम काफ़ी फुल है गया जी। है तो को अपनी पुरानी सतह पर पहुँच गया है मंगला डैम। इस टाइम से पानी रफ्तार चक्कर से तो बंदे आए हुए इंजॉय करने है तो को फिर टूरी रहे अपनी फैमिली नाल। क्या बात है जी, है बिल्कुल ना घर कोल पानी पहुँचे है जी। और ए तक किसने पानी नहीं अपडेट है तो आबादी नहीं और तरफ जाइए जी मज़ीद पानी। हाँ जी मैं यूट्यूब फैमिली तक किसने जी मंगला डैम इस टाइम काफ़ी तेज़ी नहीं रहा जी, बहाव काफ़ी तेज़ है। ये सारे हज़ार कश्मीर समुद्र ही सकने बिल्कुल घर कोल पहुँची है पानी। पानी अपडेट है कि पानी काफ़ी तेज़ी नाल आई रहा मंगला डैम। जी पुरानी सतह से वो कंप्लीट कर चुके हैं पानी मजीद उस हो गया मजीद उड़ गया चिड़ सी। तो इस टाइम मैं तो मंगला डैम की अपडेट चेक कर सकते जी। हाँ जी मैं यूट्यूब फैमिली मोटरसाइकिल संग लाई है पीछे सारे नाल तलत भाई करन। तो इस टाइम पहुँचे जी मोहरा शंशाह एक जगह जी सॉरी धनपाल एरिया जी। इतने जरा पानी आई रहा मजीद है तो कुछ बंदे मच्छियाँ इस टाइम पूरी है तो को इस टाइम पानी सतह सतह कितनी हो कल परसों ऐसा बुन काफ़ी नीचे सी था जहाँ पहुँच गया है तो को पानी रफ्तार काफ़ी तेज़ है तो को मच्छियाँ इस टाइम पूरी रही जी। बंदे मच्छी इस टाइम बड़ी मच्छी लगनी है जी। पानी आई रहा चना पानी मच्छी ज़्यादा लगनी वो पार साढ़ है स्याह है बठार है इधर जना हिरा जना दनकली ने साइड इधर उस बाद अगे इधर मीरपुर है जना सलामगढ़ चकसवारी है देखो। और इस टाइम है देखो मंगला डैम की अपडेट वाह वाह पानी आ रही जी। तो जैसे उसने बताया कि इस टाइम मच्छी काफ़ी ज़्यादा लगनी है वो भी पानी चढ़ने की वजह से मच्छी ज़्यादा लगनी शिकार ज़्यादा यहाँ मच्छी रचनी है जगह जगह डूरी थे। इस टाइम एक बंदे मच्छियाँ पौने कुंडियाँ सट रहे पानी ने अध गए वे है तो मंगला डैम। जी नाजरीन इस टाइम तक किसने जी मंगला डैम की अपडेट जी। मंगला डैम इस टाइम काफ़ी फुल एरिया जी। पानी बहाव तक किसने जी पानी आई रहा मजीद और पुरानी सतह पर पहुँच गया पानी। इस टाइम मजीद पानी और चढ़ी बारिशां आनियाँ तो मजीद पानी आई रहा जी। है तो इस टाइम पानी मजीद आई रहा जी दूर दराज तक पानी से नजर सी। इधर बंदे मच्छियाँ पौने जी तो कुंडियाँ सट रहे मच्छियाँ पौने शाम ने टाइम है जी। बहुत ही खूबसूरत मनाजन जी शाम न वक्त तक बाद ही नहीं और तरफ पानी जा रहा जी। और पानी रफ्तार से चक्कर सुनियो बहाव तो कुछ छलेटे मरी रहे इस टाइम है तो दूर दराज तक पानी से नजर सी जगह जगह हर फैमिली से दसिया जी मोहरा शंशाह पगल चक वो रह गया जी। इधर तक तो मैं याद आई गया जी समलोटा समलोट मोर तो समझता यूनिकॉर्न सर है उसने सहा उत्थै जेह्ड़ा एक स्कूल है उत्थै एक मस्जिद है वो डुब्बी चुकी है इंशाल्लाह उत्थै तुसें दस्सने आं। ते मैं सोचा कि एह् बी ऐड करी लां जी अपने भैन भ्राएं अपना ग्रांऽ दस्सी लां परानियां यादां दस्सी लां। ते उम्मीद करना तुसें वीडियो काफ़ी पसंद आई सी। इस टाइम पहुंच गया जी समलोठे मोड़ पर इत्थै तक स्कूल ही डुब्बी गया और मस्जिद सी ओह् डुब्बी गई है तो होर चीज़ां काफ़ी डुब्बी गया जी। पानी अपडेट है कि पानी काफ़ी तेज़ी नहीं रहा पुरानी सतह पर पहुंच गया जी। पानी इस टाइम पानी काफ़ी तेज़ी नहीं रहा है तो कोई इतना जरा ये समलोठा मोर है तो ये अगर जरा रोड लगी जानी है जी वो बन नवा मारे से दसना इंशाल्लाह। उस बाद को मंगला डैम की अपडेट है कि पानी बहाव काफ़ी तेज़ है तो स्कूल मस्जिदां डुब्बी गई पानी आबादी नहीं अगर और जाई रहा इधर तो हूँ वो पर नवा स्कूल बनता। तो इस टाइम मैं तो पानी ने अपडेट ये डुब्बी गया पुराना स्कूल होना सी तो ये डुब्बी चुका है अपनी पुरानी सतह पहुँच गया। हाँ जी नाजरीन तक जी मंगला डैम की अपडेट पानी इस टाइम आई रहा तक किसी काफ़ी अपनी पुरानी सतह पर पानी पहुँच गया जी। तो है सूरत हाल है जी इतने जो मकान वो भी डुब्बी चुके हैं तो को हाँ जी नाजरीन सो तक इसी मंगला डैम की अपडेट भाई यार इंग्लैंड से फरमाइश की उन्होंने फरमाइश वीडियो बनाई है पगल झाकनी रायपुर थनपाल तो उस बाद मोहरा शंशाह नीम। तो उम्मीद करना कि वीडियो काफ़ी पसंद आई सी। अगर पसंद है तो लाइक करना कमेंट करना चैनल में तो जरूर सब्सक्राइब कर सो साथ बेल आइकन दबाओ ताकि नई वीडियो लभनी रहे। तो चैनल में जो बंदे उन्होंने चैनल सब्सक्राइब करता उन्होंने थैंक यू जज़ाक अल्लाह जी साड़ी अपना कीमती वक्त कड़ी साड़ी वीडियो वाकने उन्होंने थैंक यू अल्लाह ताला तुसेंगी लंबी जिंदगी देन हसना मुस्कुराना रखन तो अपनी दुआएं जरूर यार रखें इंशाल्लाह। तो उन्हीं से दियो जाए तो अपनी दुआएं रखे तो अपना भी रखे एक नई वीडियो मिसा अल्लाह हाफिज़।